कपड़े को दबाकर रखने का काम करता है, जिससे कपड़ा इधर उधर ना भागे। हुआ क्लियर? मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ? हुआ क्लियर? जिससे कपड़ा इधर उधर ना भागे। हो गया? द इंस्पायर फाउंडेशन मंडई में आज कुर्ती का प्रशिक्षण देते हुए मिस टामेश्वरी सेंडे मैडम ट्रेनर